ये देखें भाई, जितना भी पुरानी चीज़ होती है उतना मियारी होती है। ये है तो छोटा सा फ़ैन लेकिन बहुत मियारी है। जापानी बना हुआ है। एक भाई लेके आया था, बुश कटा हुआ था। ये देखें सारा बुश कटा हुआ है। मैं इसको दोबारा से रिपेयर कर रहा हूँ। चीज़ अच्छी थी इसलिए रिपेयर किया है। एक बंदे के लिए ज़बरदस्त चीज़ है, डायरेक्ट बिजली पे चलने वाला है। मेरे टिकटॉक के जितना भी फॉलोवर भाई हैं, मेरे को यूट्यूब पे ज़रूर सपोर्ट करें। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। कोई भी मेरे से राय लेनी हो, तफसीली वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल विज़िट करें। शुक्रिया आप भाइयों का।